अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने लगी हूँ चिकन ग्रेवी। तो इसके लिए पहले ऑयल डालेंगे। ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। अब इसमें मैं कुटा हुआ प्याज डालूंगी। प्याज को हम भूनेंगे। जब प्याज हल्का सा गोल्डन हो जाए तो इसमें अदरक, लहसुन, टमाटर और हरी मिर्च ये सारी मैंने ग्राइंड कर ली थी, तो इसको हम डाल देंगे। मैंने ज़्यादा पेस्ट नहीं इनका बनाया, थोड़ी थोड़ी सी वो रखी, जैसे कुटी हुई नहीं होती, ऐसे किया है मैंने टमाटर अदरक लहसुन पेस्ट को। अब थोड़ा सा इन्हें भून के तो अब इसमें मैं मसाले डालूंगी। हाफ टी स्पून इसमें काली मिर्च डालूंगी। हाफ टी स्पून सुरख मिर्च डालेंगे। और हाफ टी स्पून से थोड़ी सी कम हल्दी डालूंगी। और हाफ टी स्पून इसमें नमक डालेंगे। अब इन सारे मसालों को मिक्स कर देंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल के पकाएंगे। पानी जब ड्राई हो जाए, ऑयल सेपरेट हो जाए, तो इसमें हम वॉश किया हुआ चिकन डालेंगे। चिकन को हम वॉश कर देंगे अच्छे से, तो फिर चिकन इसमें डालेंगे। तो चिकन में मैंने लेग पीस ज़्यादा लिए हैं, क्योंकि मेरे बच्चों को ज़्यादा लेग पीस पसंद है, इसलिए मैंने लेग पीस ज़्यादा बना लिए। तो ये लेग पीस हम इसमें ज़्यादा डाले हैं चिकन में। तो इसको हम भून लेंगे। अब अच्छे से मसाला इनमें मिक्स करेंगे। लेग पीस को मैंने कट लगा लिया था, ताकि इसमें मसाला अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। तो अब चिकन को हमने 6 से 7 मिनट तक अच्छे से इसकी बुनाई करनी है, ताकि इसका पानी सारा ड्राई हो जाए। और चिकन को हमने अच्छे से फ्राई कर लेना है। जब चिकन का पानी ड्राई हो जाए, ऑयल सेपरेट हो जाए, तो इसमें अब हम पानी डालेंगे। पानी तकरीबन मैं 2 गिलास इसमें डाल दूंगी, 2 से 3 गिलास। ताकि एक गिलास, जब 2 गिलास रह जाए तो उतनी की ग्रेवी हमने रखनी है। 2 से 3 गिलास मैंने पानी के डाल दिए हैं इसमें। तो अब ऊपर से कवर कर देंगे। और 3 गिलास डाले हैं, जब 2 गिलास रह जाएंगे तो बस हम फिर हमारी ग्रेवी जो रेडी हो जाएगी। वो आप अपने हिसाब से रखिएगा, आपने कितनी ग्रेवी रखनी है। तो ये जी हमारी ग्रेवी पक चुकी है। तकरीबन 2 गिलास पानी के रह गए हैं। मैंने 3 गिलास डाले थे, 1 गिलास तकरीबन हमने पका लिया है इसे। अब इसमें मैं गरम मसाला डालूंगी।
और गार्निश के लिए हमारा हरा धनिया डाल देंगे। ये जी हमारी चिकन ग्रेवी रेडी हो चुकी है।